नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे और अपने YouTube चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बजाज पल्सर NS 200 के बारे में। आप मार्केट में जाते हो, सोचते हो कि किस तरीके की बाइक लें, किस तरीके की बाइक ना लें, क्या लें और क्या ना लें। आज मैं वो सब आपको बताना चाहूँगा कि मुझे क्या लगा बाइक लेते हुए। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आप मार्केट में जाओगे, आपके पास कई सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे कि TVS है, यामाहा है, हीरो है, होंडा है। तो दोस्तों, ये है हमारी नई बजाज पल्सर NS 200। तो आपको मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि मैंने बजाज की NS पल्सर 200 ही क्यों ली। देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं जाके यामाहा के शोरूम में गया। वहाँ पे मैंने यामाहा की बाइक्स पे बैठा। मुझे यामाहा की बाइक्स पे बैठ के वो फील नहीं आया, मतलब उस तरीके का, मतलब जो एक फ़ील होता है, मतलब कि एक प्रोडक्ट फॉर लाइफ होता है, पक्का प्रोडक्ट होता है, वो फ़ील नहीं आया मुझे। उसके बाद मैं TVS के शोरूम में गया। वहाँ पे मैं TVS की बाइक पे बैठा, अपाचे RTR 164V एंड अपाचे RTR 204V। उसमें थोड़ा बैठ के मेरे को थोड़ा, मतलब थोड़ा सा हैवी, थोड़ा सा हल्का सा फील आया। उसके बाद दोस्तों मैं गया बजाज के शोरूम में। बजाज के शोरूम में मैं जैसे ही इस बाइक के ऊपर बैठा, मेरे को एक बहुत ही मस्त फील आया। मतलब इस तरीके का फील आया कि ये प्रोडक्ट फॉर लाइफ है, वैल्यू फॉर मनी है। मतलब कि इसका सस्पेंशन काफ़ी हार्ड भी कह लो, सॉफ्ट भी कह लो। मतलब इसमें जो काम हुआ है बहुत पक्का काम है, मतलब कि बहुत अच्छा है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने ब्राइट येलो कलर में ये ली है। अप्लाइड 4 नंबर है अभी तक इसमें लगा हुआ। तो दोस्तों, बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो इट इज़ पावर्ड बाय 199.5 सीसी, यानी कि 195 100 नहीं सॉरी 199.5 सीसी का इसमें लिक्विड कूल सिंगल सिलेंडर इंजन है। और जो मैक्सिमम आउटपुट पावर देता है 23.17 bhp की, जो कि काफ़ी ज़्यादा है औरों के कंपैरिजन में, आप अगर देखोगे। और इसमें 9500 RPM एंड पीक टॉर्क ऑफ 18.3 Nm का इसमें टॉर्क है। और 8000 RPM इसमें मैक्सिमम रोटेशन है इसकी। और इसमें आपको सिंगल चैनल ABS भी मिलता है। सिंगल चैनल ABS भी है इसमें। जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार ढंग से। कैमरा देना जू जी। देखिए, ये है बजाज पल्सर NS 200 2019। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा लुक इसको दिया हुआ है। आप देख सकते हैं इसको हर एंगल से देख सकते हैं। अभी तक टेम्परेरी नंबर लगा हुआ है इसमें। 21 जून को मैंने ये बाइक ली थी और आज 30 जून है। देख सकते हैं इसमें मोनो शॉकर इसमें दिया हुआ है, काफ़ी अच्छा शॉकर है। आप जब रोड पे चलोगे तो मतलब अच्छा ग्रिप आपको मिलेगा, कॉर्नरिंग आप आराम से कर पाओगे इसमें, मतलब कि बहुत अच्छा फील आएगा उसको चलाने में। और जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे DTS SI इंजन है इसमें। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि आपका फ्यूल लेवल जो है, जो इंजन ऑयल लेवल कितना है, यहाँ पे चेक कर सकते हो आप। उसके लिए आपको पहले मेन स्टैंड पे लगाना पड़ेगा, अभी साइड स्टैंड में लगाया हुआ मैंने। और जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें लिक्विड कूलिंग का ऑप्शन अवेलेबल है। और ABS साथ में इसमें आपको मिलता है, सिंगल चैनल ABS। वैसे तो पीछे भी है इसमें कुछ ABS टाइप का कुछ लगा हुआ, जैसा कि आप देख सकते हैं। पर मुझे ऐसा लगता है कि, मुझे लगता नहीं ऐसा ऐसा है, ये जो पीछे वाला जो है ये सिर्फ एक सेंसर है, क्योंकि यहीं से सिग्नल आगे जाएगा और उसके अकॉर्डिंग ABS वर्क करेगा आपका। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी लुक इसमें दी हुई है, एक बहुत ही अच्छा फील इसमें आता है। आपको ऑन करके भी मैं बता देता हूँ कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कैसा है। ये देखिए, काफ़ी अच्छा फील आएगा इसमें आपको बैठ के चला के। और वेरी हार्ड सस्पेंशन, वेरी गुड सस्पेंशन एंड प्रोडक्ट फॉर लाइफ जिसे आप कह सकते हैं, वो है ये देखिए, आगे से इसकी लुक देख लीजिए, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। बस मुझे इसको चलाते हुए अभी 8-9 दिन हो चुके हैं, तो मुझे ऐसा लगा 8-9 दिन इसे चला के कि काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। बजाज ने काफ़ी काम किया है इसके ऊपर। और जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे फेज़र भी खड़ी है एक, काफ़ी अच्छी बाइक है ये भी चलाने के लिए। कटिंग बहुत अच्छी होती है इसमें। बस इसमें एक ड्रॉबैक है इस बाइक का कि इसमें पावर थोड़ी कम है। पावर बढ़ाने के लिए इसमें एडवांस में गियर डालने पड़ते हैं थोड़े थोड़े। पर कटिंग इसकी सुपर्ब है। और पहले मैं सोच रहा था कि यामाहा की बाइक लूँ, वो रीज़न यही था कि मैंने ये बाइक चलाई, मैंने काफ़ी चलाई, मुझे बहुत अच्छा फ़ील आया इसको चला के, मतलब हर कुछ ही फ़ील आया इसको चला के। और
फिर ये ली मैंने मोनो सस्पेंशन वाली पल्सर की बाइक। ये भी काफ़ी अच्छी बाइक है, मज़ा आ जाएगा आपको इससे चला के। तो अज्जू जी इसको ऑन करके बताएंगे। अज्जू जी ऑन करिए इसे ज़रा। इसे अभी आती नहीं है चलानी, अभी बाइक ऐसे ही बैठा है। इसमें एक्सीलेटर देना ज़रा अज्जू जी, बढ़िया तरीके से दो एक्सीलेटर, ऐसे क्या बढ़िया साउंड आनी चाहिए। पावर की आपको इसमें कोई कमी नहीं मिलेगी। और बस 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 इनफ इनफ। जाइए वहाँ पे कैमरा लेके, मैं अपने दोस्तों को थोड़ा बता लेता हूँ इसका ऑनेस्ट रिव्यू थोड़ा सा। तो दोस्तों बात करते हैं अब हम इसके ऑनेस्ट रिव्यू के बारे में कि 8 से 9 दिन मुझे हो चुके हैं इसे लिए हुए। मैंने ये मतलब चलाई, काफ़ी अच्छे से चलाई मैंने। 347 किलोमीटर इसे मैं चला चुका हूँ और इसकी सर्विस भी होने वाली है अभी 450 किलोमीटर पे, यानी कि है थोड़ा सा टाइम अभी हमारे पास, 1-2 दिन। तो मैंने इस बाइक को चलाया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा इस बाइक को चला के। और सबसे बड़ी बात इसकी आ जाती है पावर एंड पिकअप। पावर एंड पिकअप इस बाइक का बहुत अच्छा है, मतलब कि कभी भी आपको इनिशियली पावर की ज़रूरत पड़ेगी, आपने पास लेना है, आपके पास बहुत सारी पावर होगी, मतलब बहुत सारी पावर होगी। साउंड भी इसकी बहुत अच्छी है और मुझे ये बेस्ट प्रोडक्ट लगा 200 सीसी में एज़ कम्पेयर टू अदर बाइक्स, होंडा, हीरो, अपाचे। सो इट इज़ द बेस्ट बाइक, यू शुड गो फॉर दिस। थैंक यू।